अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल? सब ठीक हो? अब्दुल हादी गोड फार्म, तहसील बुरेवाला, ज़िला व्याड़ी, घुग्गू मंडी शहर है। ये जानवर हमने रखे हुए हैं, इसमें देसी बकरे भी हैं दोंदे कुर्बानी के लिए, और टैडी बकरे भी रखे हुए हैं गोश्त के लिए। बाकी बकरियां भी फार सेल हैं, दोगली नस्ल की भी हैं, टैडी भी हैं और देसी भी हैं। इस भाई ने गोश्त के लिए टैडी बकरे लेने हों, वो हम आपको लास्ट 450 पर केजी जिंदा में दे देंगे। और अगर किसी भाई ने बकरियां लेनी हो सूने वाली, आज से हुई 4-5 मंथ की या 2-3 मंथ की, वो आपको 500 रुपये पर केजी में मिल जाएंगी जिंदा। और जिन भाइयों ने बकरे लेने हो कुर्बानी के लिए बकरे लेने दोंदे, वो बकरे आपको मिल जाएंगे 650 रुपये पर केजी जिंदा। हर तरह के जानवर माशाल्लाह मौजूद है हमारे पास, यूँ सब मर्जी आप खरीदारी कर सकते हैं। छोटे बच्चे भी हैं, छोटे बच्चे भी, बड़े भी हैं, राजनपुरी नस्ल के भी हैं, और मदरसा मंडी हमारी इस इलाके की नस्ल। हर तरह के जानवर मौजूद हैं।